नमस्ते दोस्तों। तो अभी हम आए हैं अपने गायों के पास। चारा खा रही है तो परेशान नहीं करने से। एक ही रही मारती है। इसके कुछ कीड़े वगैरह पड़े हुए हैं, देख सकते हो आप। फिलहाल गुस्से में ये हमारे जीव जंतु है कुमारा हो। चैनल को सपोर्ट दिखाओ। फिलहाल सपोर्ट की ज़रूरत है, सपोर्ट दिखाओ, सपोर्ट।